यहाँ पे चिड़िया रोज आती है, खाना खाती है, फिर यहाँ से रास्ते से जाती है, फिर इस रास्ते से जाती है। तुम खा रहे थे ना, कह रहे थे ना, खा तो रहे थे, कह रहे थे मेरा अमरूद गिरा दे रहे थे। फिर रास्ते से जाती है अपने, फिर वो अपने घर आ जाती है। फिर घर पे वो अपना शावर ऑन करती है। फिर शावर ऑन करने के बाद चिड़िया नहाने लगती है। फिर चिड़िया, यहाँ पे साबुन रखा रहता है चिड़िया साबुन लगाती है। फिर यहाँ पे चिड़िया का टॉवेल रहता है, चिड़िया टॉवेल से पोंछती है। फिर उसके बाद चिड़िया यहाँ से इस रास्ते से उड़ के जाती है। फिर यहाँ पे चिड़िया के सर रहते हैं। यहाँ पे चिड़िया के सर रहते हैं। इधर ये चिड़िया के सर रहते हैं, चिड़िया के सर उसको पढ़ाते हैं। चिड़िया के सर इसको पढ़ाते हैं। फिर चिड़िया पढ़ने के बाद इस रास्ते से जाती है। इस रास्ते जाती है अपने, वो फिर से अपने ही घर आ जाती है। फिर उसके बाद वो खाना पकाती है। फिर उसके बाद वो खा लेती है।